एक बंदर हाथ में कीला पकड़े कीलों वाले ठीले पर खड़ा होता है। कीलों को देखकर बंदर के मुंह में पानी आ जाता है। वो वहां से कीले चराकर भाग निकलता है। इतने में एक लड़का हाथ में लाठी लिए बंदर को पकड़ने के लिए उसके पीछे दौड़ने लगता है। भागते भागते अचानक बंदर गिर जाता है और उसके हाथ से कीले भी गिर जाते हैं। लड़का बंदर को पकड़ लेता है और उसे लाठी से मारने लगता है, जिस पर बंदर जोर जोर से रोने लगता है।